Redmi 13C में अगर friends आपको ringtone setting करना है, ringtone change करना है तो इस वीडियो में जानेंगे कैसे इस phone की ringtone setting को कर सकते हैं कैसे ringtone बदलते हैं इसके लिए friends phone की setting में जाईए और यहाँ पर आने पर कुछ इस तरह का interface आपको मिलेगा यहाँ से इस तरह से आप scroll कीजिए देखने को मिलेगा sound and vibration आपको यहाँ पर क्लिक कर लेना है जिसके बाद इस तरह का interface आपके सामने आ जाता है volume कितना रखना है आपको किसका वो आप यहाँ पर side कर सकते हो अगर ringtone change करना है तो इसके लिए आप यहाँ ringtone पर क्लिक कीजिए इस पर क्लिक करने के बाद फिर आपको इस तरह का interface देख पा रहे होगे अगर friends इस तरह का interface आपके सामने नहीं आ रहा है तो क्या करना है आपको internet connection off कर लेना इस phone का जिसके बाद आपको यहाँ पर आ जाना है और यहाँ से करना है allow, allow करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह से interface आएगा अब file में चले जाएगे, आपको यहाँ file में कुछ इस तरह का interface आएगा तो यहाँ पर agree पर आपको क्लिक करके allow करना है तो यहाँ पर आपको phone की सबी ringtone, गाने, जितने भी MP3 में phone में जो कुछ होगा वो यहाँ पर आपको so हो जाएगा अब आपको okay करना है उसके उपर क्लिक करके यहाँ पर okay कर देना है और बापस आ जाना है तो यह आपको file से भी set हो जाएगी सेम इसी तरह से आप चाहें तो notification tune को बदल सकते है, message receive tune को chain कर सकते है यह सब option मिल जाएंगे sound option में कुछ और भी setting आप कर सकते हो जैसे कि silent mood को on करना हो, do not disturb set करना हो यहाँ पर आपको barb rate का भी option मिल जाता है आप चाहते phone आने पर call पर आपका phone barb rate भी हो तो यहाँ पर आप उसको भी on करा सकते हो और additional setting पर क्लिक करके आप other setting कर सकते है जैसे कि number को dial करते समय जो आवाज सुनाई देता है आप चाहें तो उससे disable कर सकते है, test sound को on कर सकते है जो phone को lock करते समय आपको आवाज सुनाई देता है आप उसको on-off कर सकते है hot study systems आपको यहाँ पर मिल जाएंगे जिनको on-off करके रखना है उसको आप अपने हिसाब से करके यहाँ पर रख सकते हैं तो इस तरह से friend response की ring points setting आप बहुत आसनी से कर पाएंगे